हेलो गाइस, आज की सुबह होती है हथौड़े से, क्योंकि आज जैसे मैं सुबह उठा तो हमारे छत से बहुत हथौड़े की आवाज़ आ रही थी। तो मैं छत पे चल गया। ओ तेरी किस्म, मौसम हो रहा भाई, हमारे यहाँ तो धूप थी। चलो अल्लाह का शुक्र है कि अब बारिश हो जाएगी। तो गाइस देखते हैं कि कोई किसकी हथौड़े की आवाज़ आ रही थी। अच्छा, तो ये हमारी मस्जिद जो है वो तामीर हो रही है, नई मस्जिद में। तो गाइस चलो हम नीचे आ गए हैं, तो फिर हम खाते हैं नाश्ता, फिर नाश्ता करते हैं। सो गाइस कसम से बता रहा हूँ, नाश्ता एक नंबर था। तो गाइस हमने नाश्ता वाश्ता कर लिया है। फिर मैंने देखा कि हमारे यहाँ अनार बेचने वाला है, तो मैं अनार लेने चला गया। गाइस आज का व्लॉग द एंड होता है गाइस, बाय।